रोड ट्रिप पर जा रहे हो पर गाड़ी में फ्रिज है? फ्रिज तो होता ही है। ये है पोर्टेबल कार रेफ्रिजरेटर। इसे यहाँ वहाँ कहीं भी ले जाओ। ये ठंडे को ठंडा रखता है और गर्म को गर्म। हर सफर में काफी लंबा जाएगा और फटाफट कनेक्ट हो जाएगा। अब आपके बड़ी रोड ट्रिप या छोटे सफर में पोर्टेबल कार रेफ्रिजरेटर बनेगा आपका हमसफर। कैसा लगा वीडियो? ऐसे ही अपने मनपसंद और अतरंगी प्रोडक्ट खरीदने के लिए डाउनलोड करें बुलबुल ऐप और पाएं 55 रुपए गुल्लक कैश, जिससे आपको मिलेगा डिस्काउंट पर भी डिस्काउंट। तो बुलबुल ऐप डाउनलोड करें अभी।